हवाई जहाज की खिड़कियां स्क्वायर हो जाए तो क्या हवाई जहाज को उड़ान भरने में कोई फर्क पड़ेगा? ऐसा ही साल 1953 में किया गया। प्लेन जब आसमान की ऊंचाई पर जाने लगा तो हवा का प्रेशर उसे ज्यादातर टिकने नहीं दिया और वो क्रैश हो गया। ऐसा इसलिए क्योंकि आसमान की हवा का दबाव इन शीशों पर पड़ने लगा। वे चारों कोने से एयर पास होकर प्लेन का डिसबैलेंस होने की वजह से प्लेन क्रैश हो गया। तभी इनमें चाकोर वाली खिड़कियां लगवाई गई ताकि प्लेन का बैलेंस और हवा का दबाव बिल्कुल बराबर हो और प्लेन को उड़ने में आसानी मिल सके।